गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। तो जैसा कि आपको मेरा टाइटल एंड थंबनेल देख के पता लग ही चुका होगा कि आज मैं करने वाली हूँ स्नीजिंग चैलेंज पार्ट 2। क्योंकि जब मैंने स्नीजिंग चैलेंज पार्ट 1 बनाया था तब लिटरली मुझे नहीं पता था कि आप लोगों के इतने सारे कमेंट्स आएंगे एंड मुझे फिर से बनाना होगा स्नीजिंग चैलेंज पार्ट 2, जिसके लिए आप लोगों ने बहुत सारे डिफरेंट आइडियाज़ भी दिए। तो आज मैं उन्हीं सारी चीज़ों को यूज़ करके करने वाली हूँ स्नीजिंग चैलेंज पार्ट 2। लेट्स सी क्या मुझे इन सारी चीज़ों को यूज़ करके स्नीज आती है या फिर मेरा ये आज का चैलेंजिंग वीडियो होने वाला है अनसक्सेसफुल। जो भी हो, आपको इस चैलेंज वीडियो में मज़ा बहुत आने वाला है। तो चलो बिना ज़्यादा बकबक किए अपने इस वीडियो को करते हैं स्टार्ट। फर्स्ट सब्सक्राइबर ने कहा था ये मैच स्टिक यूज़ करके स्नीज लाने को, तो देखते हैं ये मैच स्टिक यूज़ करने के बाद मुझे स्नीज आती है या नहीं आती है। दूर दूर तक स्नीज की तो कोई होप नजर नहीं आ रही है, बट आंखों में टीयर्स जरूर आने लगे हैं। चलो एक बार फिर से यूज करते हैं इसे। सक्सेसफुल मैचस्टिक वर्ड। आ रहा है, आ रहा है, ये क्या था? सो मैचस्टिक वर्कड। तो आते हैं अब दूसरी चीजों पे, जो कि है ये लव ग्रासेस। इसकी हेल्प से मुझे स्नीज लाना है, तो इसे भी ट्राई करते हैं एक बार। ये लव ग्रासेस से तो मुझे स्नीज नहीं आ रही है, बट मुझे गुदगुदी टाइप्स हो रही है। ग्रासेस के पीछे साइड को यूज करके मैं कर रही हूँ स्नीज। शायद इस साइड से यूज करने के बाद आ जाए स्नीज। लव ग्रास वर्क। सो गाइस ये भी पास हो चुका है। चलो सेकेंड टाइम करते हैं। सो गाइज इस लव ग्रासेस से मुझे 2 टाइम्स स्नीज आई। इसे रखते हैं साइड पे और चलते हैं तीसरी चीज़ों की ओर, जो कि है ये चिली फ्लेक्स। तो अब इसे यूज़ करके मुझे स्नीज लाना है। एंड इसे चिली फ्लेक्स के बारे में सजेस्ट किया था, उन्होंने कहा था कि इस चिली फ्लेक्स को यूज़ करने के बाद 20 टाइम्स स्नीज लाना है। तो चलो इस चिली फ्लेक्स को यूज़ करते हैं और लाते हैं 20 टाइम्स स्नीज। Game over. ओह शिट गाइस, आप देख सकते हो ये चिली फ्लेक्स मेरे आंखों में चला गया है और बहुत ज़्यादा जलन हो रही है। गाइस मैं आ रही हूँ अपना आई वॉश करके। अब बेटर फील हो रहा है गाइस।
एक्चुअली गाइस हुआ क्या, जब मैंने ये चिली फ्लेक्स लिया और इसे सूंघना स्टार्ट किया, तब मैंने जब सांस छोड़ा तो वो चिली फ्लेक्स उड़कर डायरेक्ट मेरे आंखों में चला गया और फिर उससे मुझे बहुत ज़्यादा तेज़ जलन होने लगी। और उसके बाद तो आपको पता ही है क्या हुआ। नाउ आई फील बेटर एंड लेट्स कंटिन्यू। गाइस रुको, मैं चिली फ्लेक्स का बोतल ही चेंज करके आती हूँ। सो मैंने ये चिली फ्लेक्स का डब्बा ही चेंज कर दिया है। अब मैं इससे कंटिन्यू करने वाली हूँ। चिली फ्लेक्स से भी स्नीज नहीं आ रही मुझे। लेट्स सी, 1 और 2 टाइम्स ट्राई करती हूँ। एंड अब मैं अपना आई क्लोज करके ही इसे सूंघने वाली हूँ। क्या पता फिर से मेरे आंखों में चला जाए, रिस्क नहीं लेने का। सो गाइस ऐसा लग रहा है कि मैं चिली फ्लेक्स का नशा कर रही हूँ। तो मैंने इस बोतल वाली चिली फ्लेक्स को भी इसमें डाल दिया है। अब इसकी क्वांटिटी बहुत ज़्यादा हो चुकी है एंड लेट्स ट्राई। रुको गाइस, एक और आइडिया है मेरे पास। एंड ये चिली फ्लेक्स से मुझे 20 टाइम्स स्नीज लाना है। पता नहीं कैसे हो पाएगा। लेट्स ट्राई। इस चिली फ्लेक्स से फर्स्ट टाइम तो स्नीज आया, टू टाइम्स। और सो जिन्होंने चिली फ्लेक्स के बारे में कहा था, उन्होंने कहा था कैमरा जूम करके करने। भाई 20 टाइम्स में पता नहीं क्या होगा, बट फिर भी हम करेंगे। सेवन टाइम्स। अभी 7 टाइम्स हुआ है। मुझे नाकों में एट। बाप रे बाप, अभी तो 8 टाइम्स ही हुआ है और ऐसे नाक में पूरे मुंह के पास मुझे जलन हो रही है। ऊपर से गर्मी, कैसे ही होगा। नाइन। अभी तो हाफ टाइम्स भी नहीं हुआ। टेन। तो किसी ने एक और कमेंट किया था कि स्नीज ऑन ए मिरर, तो चलो अभी हम लोग मिरर के पास स्नीज करते हैं। सो गाइज मिरर वाला चैलेंज भी डन हो गया। अब फिर से मैं कंटिन्यू करने वाली हूँ वो चिली फ्लेक्स वाला चैलेंज, जो कि 20 टाइम्स करना था। थर्टीन, 14,
चैलेंज के बाद मेरी बैंड बजने वाली है। 14 टाइम्स तो स्नीज आ चुका है, अब बस 8 टाइम्स जल्दी जल्दी आ जाए, फिर मेरा ये चैलेंज कंप्लीट हो जाएगा। ओह गॉस, इतनी तेज जलन हो रही है मेरे नाक में, इस माउथ के पास वाले एरिया में। बस 3 टाइम्स और। आज तो मेरा पूरा बैंड ही बजने वाला है। नाइनटीन, बस एक बार और। गाइस मेरा लास्ट स्नीज बचा है। 19 स्नीज कंप्लीट कर लिया है मैंने। लास्ट स्नीज आने में इतना टाइम क्यों लग रहा है, बस एक स्नीज और बचा है। हे भगवान जल्दी से आ जाए एक स्नीज। एक तो इतनी गर्मी और ऊपर से मेरे नोज के पास वाला एरिया में इतना ज़्यादा जलन हो रहा है, क्या ही बताऊँ आपको। आया आया। फाइनली 20 स्नीज मैंने कंप्लीट कर लिया गाइस। सो गाइज मैंने ये स्नीजिंग चैलेंज पार्ट 2 भी कंप्लीट कर लिया है। एंड अब आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है कि मुझे नोज ब्लोइंग चैलेंज करने को मत कहना, क्योंकि वो चैलेंज मैं नहीं कर सकती, क्योंकि मैं कंफर्टेबल नहीं हूँ वो चैलेंज करने के लिए। सो मेरा ये स्नीजिंग चैलेंज पार्ट 2 आपको कैसा लगा कमेंट में प्लीज़ बताना, क्योंकि बहुत ही ज़्यादा मेहनत लगी यार। और चिली फ्लेक्स तो मेरे आँखों में भी चला गया था, और ऊपर से इतनी ज़्यादा गर्मी, और अभी तक इस वाले एरिया में बहुत ज़्यादा जलन हो रही है। तो चलो ठीक है, इन सबको साइड में रखते हैं। आपको मेरा स्नीजिंग चैलेंज कैसा लगा प्लीज़ कमेंट करके बता देना। और अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हो तो मेरे इस चैनल को कर देना सब्सक्राइब। और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक भी कर देना, और साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर देना, ताकि मैं ऐसे नेक्स्ट चैलेंजिंग वीडियो जब अपलोड करूँ तो उसकी नोटिफिकेशन आप तक पहुँच जाए, वो भी सबसे पहले। तो मिलती हूँ आपसे ऐसे नेक्स्ट चैलेंजिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।